हेलो जी, तो सबका नए व्लॉग में स्वागत है। सुबह-सुबह मेरे हस्बैंड को भेज दिया है छत से गलका लेने के लिए, क्योंकि आज यूथ के लिए गलके की सब्जी बनेगी और हमारे लिए बनाऊंगी सोया चंक्स की बिरयानी। पिछली बार सोया बिरयानी बनाई थी, तब तो सोया चंक्स ज़्यादा हो गए थे, इसलिए आज तो बहुत कम भिगोए। अभी खाना रेडी हो गया तो थोड़ी देर बारिश देखी, इतने में युग आया तो उसकी डिश तैयार करके उसको खाने के लिए बिठा दिया और हमने सोया बिरयानी का एंजॉय किया। खा पी के मैं जा रही हूँ हेयर ऑयलिंग करवाने पार्लर में। फिर घर आई तो सोचा आज सोना नहीं है, फ्रिज साफ कर दूं, क्योंकि उसके पीछे बहुत गंदा हो गया था, वो साफ करना है। साथ में फ्रिज की हालत भी खराब हो गई थी, तो वो भी साफ कर दूं। तो जैसे ही फ्रिज के पीछे देखा तो टाइल्स डाली पड़ गई थी, तो उसको अच्छे से साफ किया। फिर फ्रिज में से सारा सामान निकाल के फ्रिज और सामान दोनों को साफ कर दिया। फिर थोड़ी देर के बाद सब सामान फ्रिज में रख दिया। अभी ये सब काम किए उतने में शाम हो गई, तो सोचा क्यों ना मेथी की भाजी लाई हूँ, उसे साफ कर दूँ। तो मैं बैठ गई मेथी की भाजी साफ करने। इसके पकौड़े बनाने हैं, पर आज नहीं कल बनाऊंगी। तो चलो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल नए ब्लॉग में।